of complete education. And today, once again, we are into our Smart English program. And today we are going to learn sentence number 9. Hai na? Navva number ka sentence hum seekhne wale hain, jo ki hai can. Kar sakne ka bhav ya ho sakne ka bhav, shamta aapki taakat. Theek hai? I can speak English fluently. I can speak English fluently. Main angrezi lagatar bol sakta hu ya saaf bol sakta hu. Can you speak English fluently? Kya tum angrezi lagatar bol sakte ho? Yes, I can. Can you speak English fluently? Speak English fluently. Haan, main angrezi lagatar bol sakta hu. Haan, main angrezi lagatar bol sakta hu. No, I cannot speak English fluently. Nahin. No, I cannot speak English fluently. नहीं, मैं अंग्रेजी लगातार नहीं बोल सकता हूँ. नहीं, मैं अंग्रेजी लगातार नहीं बोल सकता. Why can you not speak English fluently? आप अंग्रेजी लगातार. Why can you speak English fluently? आप English अच्छे से क्यों नहीं बोल सकते हो? नहीं बोल सकते हो. I can write English. मैं अंग्रेजी लिख सकता. I can write English. मैं अंग्रेजी लिख सकता हूँ. Can you write English? क्या आप अंग्रेजी? Can you write English? क्या आप अंग्रेजी लिख सकते हो? Yes, I can write English. हाँ. Yes, I can write English. मैं अंग्रेजी लिख सकता. No, I. Yes, I can write English. हाँ, मैं अंग्रेजी लिख सकता हूँ. Cannot. Write English. नहीं, मैं अंग्रेजी नहीं. I cannot write English. नहीं, मैं English नहीं, अंग्रेजी नहीं लिख सकता हूँ. नहीं, नहीं लिख सकता हूँ. Why can you not write English? Why can you not write English? आप अंग्रेजी क्यों नहीं लिख सकते हो? आप अंग्रेजी क्यों नहीं लिख सकते हो? I can understand English. I can understand English. मैं अंग्रेजी समझ सकता हूँ. मैं अंग्रेजी समझ सकता हूँ. Can you understand English? Can you understand English? क्या तुम अंग्रेजी अंग्रेजी समझ सकते हो? अंग्रेजी समझ सकते हो? Yes, I can understand English. Yes, I can understand English. हाँ, मैं अंग्रेजी समझ सकता हूँ. समझ सकता हूँ. No, I cannot understand English. नहीं, मैं अंग्रेजी. No, I cannot understand English. नहीं, मैं English समझ नहीं सकता हूँ. अंग्रेजी नहीं समझ सकता हूँ. Why can you not understanding? Why can you not understanding? English. आप अंग्रेजी क्यों नहीं समझ सकते हो? I can dance. मैं नाच सकता हूँ. Can you dance? क्या आप नाच सकते हो? Yes. I can dance. मैं नाच सकता हूँ. I can dance. Can you dance? क्या आप नाच सकते हो? Dance. हाँ, मैं नाच सकता हूँ. Yes, I can dance. हाँ, मैं नाच सकता हूँ. No, I cannot dance. नहीं, मैं नहीं नाच सकता. No, I cannot dance. नहीं, मैं नहीं नाच सकता हूँ. Why can you not dance? आप क्यों? Why can you not dance? क्यों नहीं नाच सकते हो? आप क्यों नहीं नाच सकते हो? आप क्यों नहीं डांस कर सकते हो? I can sing well. I can sing well. मैं अच्छा गा सकता हूँ. अच्छा गा सकता हूँ. Can you sing well? क्या आप अच्छा गा सकते हो? Can you sing well? क्या आप अच्छा गा सकते हो? Yes, I can sing well. हाँ, मैं अच्छा गा सकता हूँ. No, I cannot sing well. नहीं, मैं. No, I cannot sing well. नहीं, मैं अच्छा नहीं गा सकता हूँ. अच्छा गा नहीं सकता हूँ. Why can you not sing well? आप अच्छा. Why will you not sing well? आप why? अच्छा गा नहीं सकता हूँ. Why can you not? Why can you not sing well? Sing well. आप अच्छा क्यों नहीं गा सकते हो? आप अच्छा क्यों नहीं? I cannot come tomorrow. I cannot come tomorrow. कल नहीं आ सकता. मैं कल नहीं आ सकता. हूँ. Can you not come tomorrow? क्या कल आप नहीं आ सकते हो? Yes, I cannot. कल नहीं आ सकते हो? Come tomorrow. नहीं, मैं कल नहीं आ सकता. Yes, I can. Cannot come tomorrow. No, I cannot. No, I cannot come tomorrow. Come tomorrow. नहीं, मैं कल नहीं आ सकता हूँ. नहीं, मैं कल नहीं आ सकता हूँ. Why can you not come tomorrow? Why can you not come tomorrow? तो आप कल क्यों नहीं आ सकते हो? India can progress. भारत इंडिया can progress. उन्नति कर सकता है. Can India Can India progress? Progress. क्या भारत उन्नति कर सकता?
क्या भारत उन्नति कर सकता है? यस इंडिया कैन प्रोग्रेस, यस इंडिया कैन प्रोग्रेस, भारत उन्नति कर सकता है, नो इंडिया कैन नॉट प्रोग्रेस, नहीं भारत उन्नति नहीं कर सकता है, भारत उन्नति नहीं कर सकता है, हाउ मच भारत उन्नति नहीं कर सकता है, कैन इंडिया प्रोग्रेस, हाउ मच कैन इंडिया प्रोग्रेस, भारत कितनी उन्नति कर सकता है, राइट उन्नति कर सकता है। इनके सेंटेंसेस समझ में आ रहे, बड़े आराम से बड़े आसानी से सेंटेंसेस बना सकते हो, राइट। प्रोग्रेस फर्स्ट फॉर्म ही यूज होता है यहाँ पर, कैन लगना खाली आपको लगाना है। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे अभी तक सेंटेंसेस हमने देखे हैं वैसे ही ये सारे सेंटेंसेस हैं, इसके डायलॉग्स बनाइए, हिंदी में लिखिए, इंग्लिश में लिखिए, उसे प्रैक्टिस करिए और बोलिए और समझ लीजिए कि सेंटेंस कैसे बन रहा है। ओके चलिए ग्रेट। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, आते जाना है, देखते जाना है, अब सीखते जाना है। तो देखते जाइए, सीखते जाइए, वीडियोस भेजते जाइए, आगे बढ़ते जाइए। कीप कमिंग, कीप लर्निंग, ऑल द बेस्ट।